नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश चौरसिया और आपका मेरे YouTube चैनल टेक बडी एक्सपर्ट में स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे USB पोर्ट टू 1.5 mm ऑडियो जैक कन्वर्टर का, जो कि हमने मंगाया है Amazon से। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं कि इसकी क्वालिटी कैसी है। इस तरीके के कन्वर्टर नॉर्मली हम लोग यूज़ करते हैं उन सिचुएशंस में जहां पर आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप में ऑडियो पोर्ट काम नहीं कर रहा है, ख़राब हो गया है या टूट गया है। तो आप इस कन्वर्टर से आप अपने लैपटॉप और डेस्कटॉप के USB पोर्ट में अपना नॉर्मल 1.5 mm ऑडियो जैक पिन का हेडफोन यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए चेक करते हैं कि इसकी क्वालिटी कैसी है और रिलायबिलिटी कैसी है। तो जैसा कि हम चेक कर पा रहे हैं कि अब हम अपने हेडफोन को, जो कि एक 1.5 mm जैक ऑडियो जैक पिन का हेडफोन है, उसको हम अपने लैपटॉप के साथ USB कन्वर्टर के थ्रू यूज़ कर पा रहे हैं। तो दोस्तों, जो अभी आप वॉइस सुन रहे हैं, ये आप इस हेडफोन के थ्रू जो मैंने कन्वर्टर यूज़ किया है उसके थ्रू सुन रहे हैं। ये कितनी बेटर वॉइस क्वालिटी है पहले से। तो मैं तो रिकमेंड करूँगा कि आप इस कन्वर्टर को ज़रूर यूज़ करें। तो दोस्तों, इसी तरीके की और टेक्नोलॉजी रिलेटेड जानकारी के लिए आप मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।